मेरा भाई सबको प्रणाम सबको प्रणाम आप सब अपना आशीर्वाद पवन पे ऐसे ही बनाए रखिए और क्या चाहिए एक कलाकार को <clears throat> ये गाना जवन हमारा अहिल बाब पवन सिंह जिंदगी बहुत हम तो यही चाहते हैं कि भोजपुरी में हमेशा कुछ नया हो हमारा भोजपुरी का लेवल जो है वो मेहनत सबको करना है सबको आगे बढ़ना है क्योंकि भैया इस लाइन में जो भी काम करता है मैं हूँ या कोई भी कलाकार हो इस लाइन में ऊंचाई की कोई हद नहीं है तो सबको मेहनत करना है सबको आगे बढ़ना है सबको कोशिश करना कि हमारा हमारे भाषा आगे बढ़े हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री खूब ग्रोथ करे तो ये सब अकेले ना होला हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में जितने भी हमारे भाई हैं सिंगर हैं एक्टर हैं जैसे रितेश पांडे जी हो गए अंकुश राजा जी हो गए प्रमोद प्रेमी यादव जी हो गए गुंजन सिंह जी हो गए राकेश मिश्रा जी हो गए हमारे भाई कल्लू हैं हमारे भाई समर सिंह जी हैं और भी हमारे बहुत सारे सिंगर हैं एक्टर हैं एक भाई मेरा दीपक दिलदार जी है एक भाई तूफानी लाल यादव जी हैं अपने मेहनत से सब अपने मेहनत से आगे बढ़ रहे हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं सिंगिंग कर रहे हैं एक्टिंग कर रहे हैं और सब लोग अपने जीवन में विकास कर रहा है सब लोग अपने जीवन में खुशहाल है कि हुए एक के मेहनत के लिए से थोड़ी इंडस्ट्री बड़ा हुई हम सब भाई मिलके काम करेंगे मेहनत करेंगे तो हमारी इंडस्ट्री और नाम कमाई और और बड़ा हुई और इस ऐसे इंडस्ट्री और बड़ा होला हमारे और भाई नया ना नया आए गाना गाए एक्टिंग करें खूब नाम कमाए बहुत बड़े बड़े स्टार बने इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है मेरे नज़र में जो भी कलाकार होता है वो कलाकार होता है कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं होता है बहुत लाख लाख के गाना सूट होला आता है चला जाता है पता भी नहीं चलता है पुदीना जैसा गाना 30000 हजार में शूट हुआ आज वन बिलियन होने जा रहा है तो कोई काम बड़ा और छोटा नहीं होता है जितने हमारे भाई नए नए गाना गा रहे हैं एक्टिंग कर रहे हैं सबका काम मिलियन में जा रहा है सब कोई सुपरस्टार अपने जीवन में बन रहा है सुपरस्टार है हो गया है सुपरस्टार बनेगा तो ये हमारे लिए खुशी की बात है गर्व की बात है कि हमारे सारे भाई विकास कर रहे हैं नाम कमा रहे हैं जय हो लव यू आप लोग खूब आगे बढ़िए मस्त रहिए अपने जीवन में छाए रहिए छा जाइए आप लोग छाएंगे तो हमारी इंडस्ट्री बड़ी होगी किसी एक के मेहनत से कुछ नहीं होता है सब लोग मिल के मेहनत करेंगे हमारी इंडस्ट्री बहुत बड़ी हो जाएगी बहुत बड़ी होगी इसकी कोई हद नहीं है हम लोग जितना मेहनत करेंगे उतना हमारी इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी रहा है सही बात है बड़े आर्टिस्ट लोग आ रहे हैं बड़े अच्छे बड़ बड़ आर्टिस्ट लोग खुद भोजपुरी में काम करता लोग ऐसे बड़ खुशी के बाद का हो सकेला हमारे जो गाना रिलीज भा पवन सिंह जिंदगी इस गाने में जो एक्ट्रेस एक्टिंग की है बहुत बढ़िया उन्होंने काम किया है और यूपी की ही लड़की है ना अच्छा, अच्छा, हरियाणा ज़्यादा काम किया बहुत बड़ा नाम है बहुत अच्छी है अच्छा। रेणुका पवार, पवार बहुत अच्छे सिंगर है और क्या बच्ची ने गाने को गाया है आज हरियाणा इंडस्ट्री में उसका एक साल के अंदर भैया दो गाना वन बिलियन क्रॉस कर गया है ये बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी सिंगर है भी बहुत बड़ी। <coughs> बहुत बढ़िया बड़ी सिंगर हैं और हमारी भोजपुरी में हमारे साथ पहली बार गाना गाई है जिंदगी तो कोशिश है आदमी हमेशा कोशिश करता है कि कुछ नया करे ऐसा काम करे जो हमारे ऑडियंस को अच्छा लगे कलाकार की कोई जाति नहीं होती है पवन सिंह हूं तो क्या मुझे सिर्फ सिंह लोग सुनते हैं बाकी लोग नहीं सुनते हैं दस साल पहले जाति की बात ही नहीं थी आज पवन सिंह को तीस साल हो गया गाना गाते हुए बहुत सारा दुनिया हम लोगों ने देखा है बहुत सारा काम किया है कभी ऐसा माहौल नहीं हुआ था जो आज के डेट में हो गया है कलाकार की कोई जाति नहीं होती है हमको सब लोग सुनते हैं हमारे लिए सब भगवान है कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं है जो हमको प्यार करते हैं जो हमको सुनते हैं जो हमको देखते हैं सब लोग देखते हैं हम के कर कर नाम ली, सब सबको हमके सुने ला तो मेरे लिए सब लोग भगवान है मेरे नज़र में कोई बड़ा और छोटा नहीं है मेरे लिए सब भगवान है मैं सबको हमेशा मैं लाइव रहूं लाइव न रहूं घूमूं बैठा रहूं लेकिन हमेशा मन में यही रहता है कि मैं अपने ऑडियंस के पैर पैर पे हूं आप लोगों का पैर मेरा सर क्योंकि आप लोगों के ही आशीर्वाद से आदमी यहाँ बैठा है या कहीं भी बैठता है या बातचीत करता है आप लोग मेरे लिए भगवान है मेरे पास मतलब मैं जितना भी बोलूँ आप सबके बारे में प्रशंसा के रूप में मैं निश् निशब्द रहता हूँ हमेशा मुझे बड़बड़ाने ना आवेला हम के हम ना चाहे कि हम बड़बड़ाए हाई हो गए हो गए नहीं मैं कभी भी आप लोगों ने सुना है मैं मैं ये की बात बोलता हूँ हमेशा कि मैं जो कुछ भी हूँ आप सबका आशीर्वाद हूँ और कुछ नहीं हूँ मुझे पता नहीं है क्या, क्या सुपर स्टार होता है क्या पावर स्टार होता है क्या पता नहीं कौन सा स्टार होता है मैं जो कुछ भी हूँ आप सबका आशीर्वाद हूँ बस आ, काम करता हूँ मेहनत करता हूँ हमेशा चाहता हूँ कि भोजपुरी में कुछ नया हो डिस्टर्ब कर रहा है और बैठा रहूं लेकिन मन में यही रहता है कि मैं अपने ऑडियंस एक बार गाना लगाओ भाइयों के साथ मैं गाना सुनू <coughs> क्या हो भैया आदमी देखा है बहुत, बहुत सारा बहुत, काम किया है हमारे इंडस्ट्री में कर बहुत बड़े बड़े दिग्गज हैं बहुत भाई लोग कमेंट कर रहे हैं लेकिन रवि किशन कर... जी हैं मनोज तिवारी जी हैं दिनेशलाल यादव जी हैं हमारे चाचा एक महानायक हैं कुणाल सिंह जी जी इसके पहले ये सब था ही नहीं साल बहुत तो... सारा हम लोग काम किए हैं बहुत पहले से काम करते आ रहे हैं कभी आप लोगों ने किसी के मुंह से अपना बड़ाई करते हुए सुना है क्या बड़ा सुपरस्टार कभी बोला है क्या कि आई एम सुपरस्टार वो तो कभी बोल ही नहीं सकता है बड़ा खुद को कभी बड़ा नहीं बोल सकता तो ब... चलिए मेहनत करना है जिसका जैसा सोच भगवान भगवान सबको आगे बढ़ाए सबको मस्त रखे मैसेज मैसेज छाए रहा है, है। मैसेज आ रहा है कि भाई कुछ मुद्दा को लेकर ऐसा वैसा तो मुद्दा क्या, क्या कुछ नहीं आपसे अच्छा जवाब तो आपकी ऑडियंस <laughs> दे रही है हमको जवाब देने की जरूरत नहीं है हमसे अच्छा तो हमारे भाई सब बोल रहे हैं तो हमको बोलने की क्या जरूरत है हमारे भाई ये बोल रहे हैं सब नहीं इंडस्ट्री किसी एक से थोड़ी है बहुत बड़े बड़े कलाकार हैं हमारी इंडस्ट्री में सब लोग अच्छा अच्छा काम किया है कर रहा है और आगे करेगा सबका सहयोग भी अगर हम किसी से जूनियर हैं तो हमको सीखना है हम उनके सामने बैठेंगे सीखेंगे हाँ भैया सिखाइए हाँ भाई हमको बताइए न कि मैं बोलूँगा कि आप लोग ही मेरे से छोटे हो गए ये मेरे से नहीं हो सकता मैं अपने सीनियर का हमेशा इज्जत करता हूँ और आजीवन करूँगा जो मेरे से बड़े हैं वो बड़े हैं

किसी भी चीज की हद होती है हर समय हर रोज पवन सिंह मुद्दा हर समय हर घड़ी पवन सिंह मुद्दा अरे यार मैं भी इंसान हूँ कितना चुप रहा हूं कुछ भी हो पवन सिंह का नाम ले लो कुछ भी हो पवन सिंह को मुद्दा बना लो ये कोई तरीका होता है यार मैं भी इंसान हूं बर्दाश्त करने की भी एक हद होती है चलिए हमको ये सब बातों पे बात ज्यादा बहस नहीं करनी है मैं ये सब मुझे और भूल चूक माफ़ करिया भैया अगर कुछ हम हमारे मुँह से गलत निकल गई खेत तो खातिर क्षमा चाह नहीं जय माता दी जय भोजपुरिया समाज